क्या आप भी खांस कर परेशान हैं? तो ये 5 घरेलू नुस्खे आपके लिए किसी जादू से कम नहीं। पहला, शहद में अदरक मिलाकर पिएं, ये तुरंत आराम देता है। दूसरा, अदरक और पुदीने की चाय जो गले को राहत देगी। तीसरा, गर्म पानी में काली मिर्च और शहद मिलाकर पिएं। चौथा, रात को सोने से पहले हल्दी वाला दूध बिल्कुल न भूलें। और पांचवा, गुड़ के साथ थोड़ा सा प्याज। ये नुस्खा आपको हैरान कर देगा। अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो अभी सब्सक्राइब करें और अपनों के साथ शेयर करें।